इस लड़की का बाप बहुत अमीर था, इसलिए इसका पिता दहेज में बहुत सारे पैसे और गहने दिए थे, जिसको यह बैठे बैठे इस पेटी से उस पेटी में रखती है, क्योंकि इसको कोई काम धंधा तो करना नहीं था। सारा काम घर का नौकर चाकर ही कर देता था। इसलिए यह हर 2-4 दिन पर अपने दहेज के गहने और पैसे गिनने लगती है कि कहीं किसी ने इसमें से कुछ गायब तो नहीं कर दिया। तभी ये बौना नौकर चुपके से सारे खजाने को देखकर आंख गड़ा रहा था कि अरे बाप रे, नई मालकिन के पास इतना सारा पैसा और गहना है। लेकिन दुल्हन भी होशियार थी। यह गहने और पैसे को नौकर को दिखाकर इस कार्टून बॉक्स में रखती है, पर उसके कटे हुए होल के माध्यम से दूसरे पेटी में छुपाकर बंद कर लेती है। तभी नौकर को देखकर कहती है, अबे बौना, तू यहाँ क्या कर रहा था? तूने कुछ देखा तो नहीं? तब बौना कहता है कि नहीं मैम साहब, मैंने कुछ नहीं देखा। तो फिर लड़की कहती है, अच्छा ठीक है, तुम इस बॉक्स का ध्यान रखो, मैं थोड़ा वॉशरूम से आती हूँ, पर इसको मत छूना क्योंकि इसमें 20 लाख की संपत्ति है। तब ये लालची बौना बॉक्स के साथ क्या करेगा? उसे देखने से पहले एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम का नाम जरूर लिख देना। तभी यह बेवकूफ बौना खाली बॉक्स लेकर